मैं मुस्कान हूँ, घर में सब मुझे मिष्टी कहते हैं। और रोहन, मेरा छोटा भाई, उम्र में मुझसे 2.5 साल छोटा, पर कद में मुझसे 2.5 इंच लंबा। हम बचपन से एक दूसरे के साए थे। वो मेरे बाल खींचता था, मैं उसकी किताबें छुपाती थी। पर पता नहीं कब से वो शरारतें प्यार में बदल गईं। मैं जब भी उसकी आंखों में देखती, लगता जैसे कोई मेरे अंदर समंदर उछाल रहा हो। रात को जब वो सोता था, मैं उसके कमरे के दरवाजे पर खड़ी होकर उसकी सांसें गिनती थी, फिर खुद को कोसती। पागल हो गई है तू मिष्टी, ये तेरा भाई है। पर दिल हंसता और कहता, भाई भी तो दिल रखता है ना। उस शाम मानसून की पहली जोरदार बारिश थी। बिजली कड़क कड़क कर आसमान फाड़ रही थी। 7 बजे अचानक सारा घर अंधेरे में डूब गया। मम्मी पापा दोनों बाहर थे, शादी में गए थे। रात 2 बजे की ट्रेन से लौटने वाले थे। घर में सिर्फ मैं और रोहन। मैं अपने कमरे में थी, मोमबत्ती जलाने की कोशिश कर रही थी, हाथ कांप रहे थे। दरवाजे पर खटका हुआ। मिष्टी दी, अंदर आ जाऊं? उसकी आवाज में कुछ था जो मुझे हमेशा कमजोर कर देता था। आ जा, अकेले डर लग रहा है। वो अंदर आया, हाथ में 2 मोमबत्तियां और एक लालटेन। उसने लालटेन टेबल पर रखी। कमरे में हल्की सुनहरी रोशनी फैल गई। उसने मुझे देखा। मैं सूती कुर्ती में थी, गीले बाल खुले हुए, क्योंकि बालकनी में थोड़ी देर पहले खड़ी थी। दी, तुम बहुत सुंदर लग रही हो। मैंने शर्मा कर नजरें झुका लीं। पागल है क्या? बारिश में भीग गई हूं, बिल्कुल भूतनी लग रही हूं। वो मेरे पास आया, इतना पास कि उसकी सांसें मेरे माथे को छूने लगीं। नहीं दी, तुम मेरे लिए दुनिया की सबसे खूबसूरत भूतनी हो। हम हंसे, फिर चुप हो गए। बाहर बारिश की बूंदें खिड़की पीट रही थीं। मैंने धीरे से कहा, रोहन, बिजली कब आएगी पता नहीं, तू सो जा अपने कमरे में। उसने मेरी आंखों में देखा और बोला, दी, मुझे नींद नहीं आ रही। तुम्हारे बिना आजकल नींद आती ही नहीं। मेरा दिल जोर से धक किया। मैंने उसका हाथ पकड़ा और बेड की तरफ ले गई। हम दोनों बेड पर बैठ गए, कंधे से कंधा छूता हुआ। मैंने उससे पूछा, क्या मतलब? वो चुप रहा, फिर बहुत धीरे से बोला, मतलब ये कि मैं जब भी आंख बंद करता हूं, तुम्हारा चेहरा आता है। तुम्हारी हंसी, तुम्हारी आवाज, तुम्हारा मेरे बालों में हाथ फेरना, सब कुछ। मैं जानता हूं ये गलत है दी, पर दिल मानता नहीं। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने उसका चेहरा अपने दोनों हाथों में लिया और कहा, रोहन, मैं भी तो यही सोच सोच कर रातें काटती हूँ। हर बार जब तू मुझे गले लगाता है, मैं सोचती हूँ, काश ये गले लगना कभी खत्म ना हो। काश मैं तेरी दीदी ना होती, बस तेरी होती। उसने मेरे आंसुओं को अपने होठों से चूम लिया, फिर मेरे माथे पर, आंखों पर, गालों पर, और फिर मेरे होठों पर इतना हल्का सा स्पर्श किया कि लगा जैसे कोई फूल पहली बार खिल रहा हो। मैंने उसकी गर्दन में बाहें डाल दी। हम दोनों कांप रहे थे, डर से नहीं, प्यार से। दी, मुझे डर लग रहा है, उसने कहा। मुझसे? नहीं, इस बात से कि कहीं तुम मुझे छोड़ ना दो। मैंने उसे और कसकर गले लगाया। जब तक मेरी सांसें हैं, मैं तुझसे जुदा नहीं होऊंगी रोहन, चाहे दुनिया कुछ भी कहे। फिर हमने घंटों बातें की, बचपन की यादें, एक दूसरे की छोटी छोटी बातें जो हमने कभी किसी को नहीं बताई। मैंने उसके सीने पर सर रखा, वो मेरे बालों में उंगलियां फिराता रहा। हर स्पर्श में जैसे बिजली दौड़ जाती थी, हर सांस में उसकी खुशबू समाती थी। बारिश थमने का नाम नहीं ले रही थी। लालटेन की रोशनी धीमी होती जा रही थी। हम दोनों एक दूसरे की बाहों में सिमटते चले गए। उसने मेरे कान में फुसफुसाया, दी, आज की रात सिर्फ हमारी है, क्या हम इसे हमेशा के लिए अपनी बना लें? मैंने उसकी आंखों में देखा और मुस्कुरा दी। हाँ, आज से हर रात हमारी। बस, फिर क्या था? उसने जो मुझे पकड़कर पेला है और गप्पा गप किया है, ऐसा लगा जैसे मेरे अंदर से झरने बह रहे हों। बहुत धीरे, बहुत प्यार से, बहुत सारी नजाकत और एहतराम के साथ। जैसे दो तितलियां सालों बाद एक फूल पर मिली हों, जैसे दो नदियां सदियों बाद समंदर में समा गई हों। कोई जल्दबाजी नहीं, कोई शोर नहीं,
बस ढेर सारा सुकून, ढेर सारा प्यार और एक एहसास कि अब हम एक हैं। सुबह जब पहली किरण आई, बारिश रुक चुकी थी। मैं रोहन की बाहों में थी, उसका हाथ मेरे बालों में। उसने मेरे माथे को चूमा और कहा, मिष्टी दी, आज से मैं सिर्फ तेरा हूं। हर बारिश में, हर रात में, हर सांस में। मैंने उसकी छाती पर अपना नाम उंगली से लिखा और कहा, और मैं सिर्फ तेरी। दुनिया चाहे जल जाए, मैं नहीं जलूंगी। अब जब भी बादल गरजते हैं, मैं जानती हूं कि मेरे रोहन का दिल मेरे लिए धड़क रहा है और मैं बिना कुछ कहे उसके पास चली जाती हूँ, क्योंकि कुछ प्यार शब्दों से परे होते हैं। वे तो बस दिल से दिल तक बारिश बनकर बरस जाते हैं। बाकी सब बस गपागप हो जाता है।